नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल नमन स्पेस के ऊपर में। जैसे कि आप सब जानते हैं, आपका रेफ्रिजरेशन फ्रिज का सीज़न चालू हो चुका है। तो दोस्तों उसी के मैं आपके लिए मैं एक शॉर्ट वीडियो लेकर आ रहा हूँ कंप्रेसर कवर्स की। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे पास में हर प्रकार के कंप्रेसर कवर मिल जाएंगे। दोस्तों A1 क्वालिटी के अंदर में हमारे पास 10 से 12 मॉडल जो रूटीन चलते हैं उन सबके कंप्रेसर कवर मिल जाएंगे। दोस्तों पूरा कलेक्शन है जो आपको सूटेबल फॉर LG में लगता है, वीडियोकॉन, आपका जो गोदरेज के अलग अलग मॉडल्स आते हैं। इसके अलावा जो जो कंपनी के रहते हैं दोस्तों हमारे पास में A1 क्वालिटी के अंदर में प्रॉपर रहते हैं। दोस्तों क्वालिटी आप देख सकते हैं, क्वालिटी में किसी प्रकार की कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये शॉर्ट वीडियो पसंद आएगा। इसी के साथ आपसे बहुत जल्द मिलूंगा अगली वीडियो में।